सीडीएस दिल्ली के HAL के एवियोनिक्स एक्सपो का करेंगे उद्घाटन। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड 7 दिसंबर को दिल्ली के डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में एवियोनिक्स एक्सपो का आयोजन करेगा। इस दौरान यहाँ पे विविध रेंज के एवियोनिक्स सिस्टम के डिजाइन, विकास और उत्पादन का प्रदर्शन किया जाएगा। एक्सपो का उद्घाटन चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ करेंगे। वहीं HAL के CMD CVNN कृष्णन ने बताया कि यह आयोजन विमानन क्षेत्र के पेशेवरों, उद्योग जगत के नेताओं और हितधारकों के लिए एक सेंटर ऑफ अट्रैक्शन के रूप में काम करेगा।